बताओ क्या नाम है आपका? मोहम्मद मोहम्मद विद्या जी, कहाँ से आए हो आप? बिहार से बिहार से काम सीखने आए हो। और कितना टाइम से चल रहा है कोर्स अपना ये? 1 महीना 10 दिन। 1 महीना 10 दिन। कभी बोला क्या निकल जाओ यहाँ से? नहीं। जब तक तैयार नहीं हो, मैंने कहा जब तक ये पटना बिहार से आया है और बिहार से इतना दूर आया है कि मैं कुछ तैयार होकर जाऊँ, 1 महीने में आप आके बंदा इतना दूर से आया आधा अधूरा तैयार रह के और फिर भगा दूँ उनको, तो कहने का क्या मतलब है? अनलिमिटेड है ना। कभी किसी ने कुछ बोला कि क्यों आ रहे हो? सॉफ्टवेयर भी डबल बार चल रहा है, नहीं समझ में, क्योंकि एक बार में सॉफ्टवेयर भी क्लियर नहीं हुआ, ये भी मेरी गारंटी है।